गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विकी 46। तो कैसे यार आप सब बुक करते हैं यार मेरी तरह बढ़िया होंगे और होने भी चाहिए। तो स्वागत है यार एक नए व्लॉग में। बहुत टाइम के बाद मेरे को पता है भाई बहुत सारे बंदे मेरे को मिस कर रहे होंगे। तो आवाज़ सुन रहे हो गाइस, आवाज़ सुनो, पटाखे फट रहे पटाखे। ये भाई नया आतंक का माहौल है। आ गया पूरा आने वाला फॉर्म तेरा वापस। अब मेरे को बीट करके बताओ दम में रैश राइडिंग करते हैं आज भाई बहुत टाइम के बाद। करनी तो नहीं चाहिए लेकिन ये एक फन है और मेरी स्किल है। तुम मेरी स्किल देखो और वन चेक करो गाइस। ये पिक्चल वाली रोड है जिसको पता है। यहाँ पे ना गाइस गदर वाला एक्सीडेंट हुआ है भाई इस पिकअप का। ये चेक करो कराया ना ये उसको लेने टोचन मैन सॉरी जो भी बोलते इसको। बाइक ना बहुत हल्की सी हो रखी है और भाग भी एकदम लच रही है। आवाज़ तो गदर एक गियर डाउन करते ही भाई जो वाली आवाज़ है ना भाई। नेक्स्ट लेवल फील है यार। मेरी दोस्त ने बोला वैसे कि आज स्टंट नहीं करने तो स्टंट नहीं करेंगे भाई। आज सिंपल व्लॉग ही बनाएंगे भाई। वाह यार गदर मजे भाई एग्जॉस्ट। चलो इसके बारे में बताऊंगा। मैंने इंस्टॉल कर दिया वीडियो नहीं बनाई सॉरी। लेकिन भाई जो इसके मज़े है ना भाई आज बस राइड के मज़े लो और मेरा जो पुराने वाला वोकाल है उसके मज़े लो। ये जो पटाखे फट रहे था भाई अलग ही वोकाल है भाई इसका। आगे से ट्रक आ रहा है नहीं तो ओवरटेक ले लेता था। भाई सबके रिएक्शन मिलेंगे अब आएगा जिंदगी का असली मजा। ओ भाई बैग ही छूट गया था भैंस की टांग। भाई स्पीड का ना आज पता ही नहीं लग रहा है। मस्त है यार आवाज़। वैसे ये डीबी किलर निकाला हुआ है। डीबी किलर लगा के मतलब थम जाएगी आवाज़। आवाज़ बहुत घैंट है यार। मज़ा ही आ गया। वाह यार ये वाला फील तो मैंने सोचा ही नहीं था इस बाइक से कभी आएगा। लेकिन भाई क्रेजी। वाह भाई वाह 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 वाह। अभी ना गाइस घर को निकलते हैं जल्दी से क्योंकि घर पे कोई नहीं है काम करने वाला। काम वगैरह है करने को और आज डॉक्यूमेंट्स वगैरह ढूंढ के रखने हैं। कल ऑफिस भी जाना पड़ेगा बॉय। ओहो भाई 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 बस आ रही थी आगे से यार। मैं ना थोड़ी ज़्यादा स्पीड में था और ना इसकी स्पीड का ना मेजरमेंट नहीं हो पा रहा है अब। और ये बाइक हल्की होगी तो अपने आप ही आगे जा रही है। रुक नहीं रही है वैसे जैसे इसको रुकना चाहिए। और मेरे ख्याल से अब इसमें बिजली भी बहुत ईजीली पॉप होगी। ईजिली मीन्स अबे धूल दे गया भाई। ये चेक करो यार तुम्हारा भाई। ये भाई नीरज का रोड है। चलो भगाते हैं इसमें।
आवाज़ बड़ी फट रही है यार, वाह बेसी सी आवाज़ है इसकी, पटाखे मारने वाली। सीधे सीधे पटाखे फट रहे, कसम मजे आ रहे। वाह यार, नीरज पहुंच गए, पता भी नहीं लगा। ये चेक करो भाई, चलो मिलते हैं थोड़े आगे। वाह भाई यार, मजे नेक्स्ट लेवल है। साउंड का तो दीवाना हो गया भाई मैं, छन छन कर रही है भाई बाइक, पता नहीं आगे से क्यों, कोई दिक्कत है। टांग रोड से बाहर चले गया था भाई अभी।